साइड में ब्रिक वर्क का काम चल रहा है। ये जो वीडियो बना रहा हूँ आउटर फेस है। अगर फेस की तरफ से होता तो और भी कितना शानदार लगता। आप देख सकते हैं कितना शानदार और कितना अच्छे से काम हो रहा है। ऐसे मिस्त्री की बहुत कमी है। अगर किसी को इस टाइप से काम कराना हो तो कॉन्टेक्ट नंबर मैं वीडियो में डाल दूँगा, आप संपर्क कर सकते हैं। और जो भी काम होता है शुद्ध साहुल में होता है हमारे यहाँ, तो कहीं बस भी गुनिया उनिया का भी दिक्कत नहीं आएगा।